हाइड्रोजन गैस को कंफर्म करने के लिए किया जाता है पॉप साउंड टेस्ट। ये क्या होता है? जब भी हाइड्रोजन गैस को बर्न किया जाएगा तो कुछ ऐसा साउंड आता है कुछ ऐसा, इसी को बोलते हैं पॉप साउंड। देखा जाए, अगर मान लो मेरे पास टेस्ट ट्यूब है, यहां पर हाइड्रोजन गैस बन रहा है, तो आपने बाहर बर्निंग मैचस्टिक लिया, जब ये गैस बाहर आएगा तो वो बर्न होगा, साथ में पॉप साउंड आएगा। तो ये पॉप साउंड इंडिकेट्स करेगा कि जो गिवन गैस है वो आपका हाइड्रोजन है। देखा जाए, कुछ ऐसे आप पॉप साउंड को परफॉर्म कर सकते हो। और यस, आप मुझे बताओगे जल्दी से हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर क्या है। जल्दी इसका आंसर कमेंट सेक्शन में पुट डाउन करना, और जाते जाते सब मिलके बोलेंगे अच्छे बच्चे कैसे, संतोष सर जैसे, A B K S H J रॉक्स।